जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अभी ट्रक लोड हो रहा है शहदादपुर के लिए और इस वक्त हम जा रहे हैं शहदादपुर की तरफ ये ट्रक लोड करके। उसके बाद आज के दिन के अंदर ही डिग्री के अंदर भी राशन की तकसीम होगी। वो दूसरा ट्रक लोड हो रहा है। तो इंशाअल्लाह ताला आप जो एहतियात भेज रहे हैं उनकी वजह से ये सारा पॉसिबल हो रहा है। आप अपने एहतियात मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के अकाउंट के अंदर भेजते रहें ताकि आपके एहतियात की वजह से ज़्यादा लोग जो सैलाब से मुतासर हैं उनकी खिदमत हम करते रहें। खिदमत का ये सफ़र इंशाअल्लाह सैलाब से मुतासर आखिरी शख्स तक जारी रहेगा। अल्लाह और उसका रसूल हम सब का हमें नासिर। शुक्रिया।